दीवार उसे नहीं रोक पाई हो। आगे वीडियो में हम देखेंगे कि क्या 5 ट्रक उसे रोक पाएंगे। हमारे इस अगले एक्सपेरिमेंट के लिए मैंने खरीदी ये कार और बनाया ये बड़ा सा रैंप। अब देखेंगे कि ये कितनी बसेस के ऊपर से कूद पाती है। तो बोलो वो कार कितनी बसेस पार करेगी? 4। मुझे लगता है वो सभी बसेस पार करके जंगल में चली जाएगी। ये आ रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा है।